मैं इनवाइट करूंगी प्रेसिडेंट मिस्टर करार हुसैन सिद्दीकी साहब को टू गिव द वेलकम एड्रेस. मैं एक्सरसाइज मैं बहुत मानती हूं तो अच्छा इसी बहाने मैं सदन के सामने आपको एक्सरसाइज के लिए थोड़ा सा आमंत्रित कर सकती हूं. यू हैव टू वेलकम. ओके वेलकम मिस प्रेसिडेंशियल एड्रेस. यस ओके ओके. एंड आल्सो यू हैव टू इंट्रोड्यूस आवर चीफ गेस्ट. या First of all, I welcome all of you here. It's an immense pleasure welcoming to my honorable chief guest, Shri Anarwala Saab, who has given his consent in a second to me when I asked that, sir, you should be our chief guest for a function. Though this function we were going to organize in Vapi, but some Baroda people, wherein I have to thank Leeladhar bhai and Anoop bhai, who insisted, why not in Vadodara? I said, actually, I have not done the homework in Vadodara. So they said, don't worry, whatever requirement will be there, so we'll fulfill it. So the team of Vadodara, entire team of Leeladhar bhai, Sujit bhai, and Chirag and Patel and others, they all supported this event really and made it a wonderful event. In logon ne bahut main samajhta hu ki apna 4-6 din ki mehnat jo hai sari apne kaam ko chhod kar aur yahan pe aap logon ko invitation diya. Abhi kyunki mushaire ka yahan ka jo mahol banta hai wo 9:30 baje ke baad mein public aati hai, but the event actually those who value the things, those who value them, means human value, they always are means first to reach. And I am thankful to some of my Bharush people like Amin bhai, who has come from Bharuch, and others say Tajuddin bhai, he has come from Kanpur, Hyderabad se hamare Hyderabad se aaye hain Dr. Sudhakar ji, जो इनकी मॉर्निंग की फ्लाइट थी. कितने बजे उठे होंगे, कितनी कुर्बानी दी होगी इन्होंने. मच मोर थैंकफुल. और खलील धनतेजवी साहब हमारे, बहुत 20 वर्ष से पहले हम इनके आशिक हुए थे, पर इन्होंने हमको कम देखा. तो पहला मुशायरा हमने जब अंकलेश्वर में किया था तो कुछ बरसात के चक्कर में कवि और पोएट कोई नहीं आ पाए, और उस फिज़ा को इन्होंने जो बांधा था एक अकेले शायर ने, तो उस दिन से मैं इनका, क्योंकि और अभी हमारी संपत साहब से बात भी हुई थी कि खलील साहब को आपने इनवाइट किया. मैंने साहब, खलील साहब ही बरोड़ा की रौनक है, उन्हीं को हम हर बात हमने उनको यानी अपनी शेयर की. ईच एंड एवरी डे वी हैव टू कॉन्टेक्टेड खलील भाई. ओवरऑल दिस फाउंडेशन एक्चुअली वी इस्टेब्लिश्ड इट इन 2010. दिस इज आर 8th इवेंट, एंड दिस इवेंट एक्चुअली इज नॉट एन इवेंट, एक्चुअली दिस इज अ गेट टुगेदर वी कैन से. के बहुत से, कल मैंने डे फोर यस्टरडे आई वॉज इन सर्किट हाउस अहमदाबाद, वेन आई कॉल्ड ऑल माई ओल्ड एसोसिएट्स. So they were, means all of them, they were staying in Ahmedabad. You will be surprised, they were not met to each other since 9 to 10 years. No, 10 saal ho gaye the wo log ek hi shahar mein rehte hue, magar aapas mein nahi mile. But when I called them in circuit house to kehne lage ki bhai aapke ye event ke chakkar mein hum kam se kam 10 saal ka hamara jo milap aapne kara diya iske liye I am much more thankful to you. तो इसी तरह से हमने सूरत में भी, हमारे सूरत के भी साथी आए हुए हैं, शशि भाई आए हैं, हमारे रोशन मिश्रा आए हुए हैं. तो इन लोगों को हमने वहाँ बुलाया, उन्होंने कहा कि भाई आपने, आप में पता नहीं क्या कौन सी चीज़ है कि जो आपके साथ में एक बार जुड़ता है, दैट इज आई डोंट नो वेदर यू हैव अ फेविकॉल. तो आई सेड आई डोंट हैव अ फेविकॉल,
I just attract the people ke at least we do something for the society. See, apne liye sab log jeete hain. Aaj hamari jo foundation kaam kar rahi hai, wo aap yakeen karenge, this is not an exposure. We are avoiding, aapne dekha hoga ki hum videography kam karate hain yahan pe. Hum logon ke dilon tak pahunchne ki puri koshish karte hain. Humne Kashmir mein bhi kaam kiya hai to restore the peace there. Humne कैंसर के ऐसे पेशेंट्स को हेल्प की और उनका फुल ट्रीटमेंट बम्बई के जसलोक और टाटा में कराया है, दैट दे वेर नॉट हैविंग इवन देयर ट्रांसपोर्टेशन, व्हाट वी कैन से देयर जर्नी अमाउंट दे डिडंट हैव. हमारे साथ में डॉक्टर अडवाणी भी हमारे पैनल में हैं, डॉक्टर भल्ला किडनी के गंगाराम में, उन्होंने भी हमको पूरा कॉन्सेंट दिया हुआ है कि सर वेन एवर आई एम नीडेड यू जस्ट, उनको एग्जेम्प्टेड कॉस्ट में, और जब जिनके पास कोई कॉस्ट नहीं होती है उसका भी हम लोग इलाज कराते हैं. यहाँ पर भी हमने जो प्रोग्राम रखा है, यू वोंट बिलीव दैट दिस इज़ नॉट एन एनजीओ. आज मैं देखता हूँ जो फंड जनरेटेड एनजीओज होते हैं उनके यहाँ काफ़ी रश, क्योंकि वो पास पैसे से लेके आते हैं, लेकिन जो मज़ा कॉम्प्लीमेंट्री में होता है वो पैसे के पास में नहीं होता है. किडनी हमने हेल्थ केयर में, एजुकेशन में, रूरल डेवलपमेंट के अंदर में हमने सब जगह काम किए हैं. इसीलिए अभी हमने जो जिन लोगों को मुंतखब किया है, मैं कह सकता हूं कि जिनको हमने जिनका चयन किया है, वो लोग आज यहां पे कहां कहां से आए हैं, जोधपुर से आए हैं, आज यहां हैदराबाद से आए हैं, आज यहाँ पूना से लोग आए हुए हैं, नागपुर से आए हुए हैं, चंद्रपुर से आए हुए हैं. दीज पीपल जो अवार्डीज हैं, they are from rural development. हमारे हिमांशु भाई, he is from हिम्मतनगर, जिन्होंने अपने गाँव में CCTV सबसे कम एज में 22 years एज में उन्होंने सरपंची ली थी अपने गाँव की, और पूरे गाँव को उन्होंने वाईफाई और CCTV से पूरा लैस कर दिया है. आज भी ही इज कंटिन्यू एज अ सरपंच. ऐसे लोग कभी नहीं हारते हैं. अजी हमारे मतीन भाई, हमारे रफीक साहब, ये बम्बई मुमरा से आए हुए हैं, ये भी बहुत बड़ा काम करते हैं लोगों के लिए. लेकिन मेरी मोहब्बत है, मैं सिर्फ इनसे जब भी हम मिले, ये हमारे हर प्रोग्राम में रफीक साहब आ रहे हैं, मतीन भाई हैं उनके साथ ही हैं, दे ऑल आर कमिंग वेर एवर आई ऑर्गेनाइज द प्रोग्राम. ये प्रोग्राम मेरा 8 वडोदरा में हो रहा है. इससे पहले हमने प्रोग्राम अमेठी में भी किया था. अमेठी में हमारे अफसार भाई ने बहुत टाउन किया, और यानी वो जिस गांव में हमने प्रोग्राम किया था, यू वोंट बिलीव, इट वाज द विलेज ऑफ 19 फैमिली ओनली. सिर्फ 19 घर थे, लेकिन 19 घरों में हमने लोगों को वो रोशनी जलाने की कोशिश की कि वहाँ पर कम से कम, एक हमारे साथ विटनेस है, ताजुद्दीन भाई वगैरह हैं, और इसमें कुछ शोरा इकराम भी गए थे, शाह साहब वगैरह, कि जहां 2000 की पब्लिक, जो जिन्होंने मुशायरे को और कवि सम्मेलन को, हमारे कार्यक्रम को 4 बजे तक, जब तक शायर थक नहीं गए, तब तक एक 19 फैमिली के गांव में वो कार्यक्रम ऑर्गेनाइज किया. तो ओवरऑल आप लोगों को आगे भी हमें बढ़ाना है, इवेंट बढ़ रही है, अभी हमारे गेस्ट ऑफ ऑनर ऑन द वे हैं. सो we are going to give the mic to Dr. Neelima. Dr. Neelima also deserves to be praised. Actually, she has accepted on telephone. Maine inko telephone kiya tha ki madam, I want to organize an event in Vadodara, would you like to support me? She said, whatever help, jo bhi aapki madad chahiye, Siddiqui sahab, I am there and I will support you all the way. Aaj hamare saath mein hai, aaj wo program ko conduct kar rahi hai. I am much more aabhari to Dr. Neelima Sompura. She is doctor by profession and she is handling the program. Thank you very much for listening. All the time.